हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में आप पढ़ने जा रहे हैं 10th क्लास का लेसन 5। इसका नाम है द स्नीज। स्नीज माने होता है छींकना, छींक। तो इस लेसन को पढ़ने से पहले बड़ा ही अच्छा और हंसने वाला, मजाक वाला और थोड़ा सा सीरियस भी ये पार्ट है। इस लेसन को पढ़ने से पहले कुछ अबाउट द लेसन बात हो जाए। Are you in the habit of worrying about small things? क्या आपको चिंता करने की, छोटी छोटी चीजों के बारे में चिंता करने की आप आदत रखते हैं? What is it that worries you often? वह कौन सी चीज है जो आपको प्रायः चिंता में डालती है? Do you have worries that never go away? क्या आप चिंताओं से कभी मुक्त नहीं हो पाते? What do you do when you are worried too much about small things? जब आप छोटी छोटी चीजों के बारे में चिंतित हो जाते हैं, वरी करने लगते हैं, तो क्या करते हैं? Do your worries sometimes get on your nerves? क्या चिंताएं कभी आपके दिमाग में टेंशन उत्पन्न करती हैं, तनाव उत्पन्न करती हैं? Here is an interesting story of a man who is terribly worried about something he has done. चलिए इस लेसन में हम एक आदमी की एक विलक्षण कहानी है जो किसी चीज को करने के लिए बहुत चिंतित हुआ, और वो चीज आपको इस पिक्चर में दिख रही होगी, जो स्क्रीन पर आपको दिख रही है। वो छोटी सी चीज उसने क्या की? छींक, द स्नीज। और यही हमारे लेसन का टाइटल है। चलिए स्टार्ट करते हैं लेसन को। वन ब्यूटीफुल इवनिंग, इवान चेरकोव, a minor official, was sitting in the opera house watching a famous opera. एक बहुत सुंदर शाम को इवान शेरविकोव, जो कि एक माइनर ऑफिशियल है, एक छोटा सा अधिकारी है, ओपेरा हाउस में, ओपेरा हाउस माने जहाँ नाटक होते हैं स्टेज पर, थिएटर पर, तो उस ओपेरा हाउस में बैठा हुआ एक फेमस ओपेरा, एक फेमस नाटक वो देख रहा था। एज ही सैट देयर, जब वहाँ बैठा था, he felt extremely relaxed and happy. तो वो अत्यंत ही आरामदायक और हैप्पी फील कर रहा था। But suddenly his face grew wrinkled. पर अचानक ही उसके चेहरे पर झुर्रियाँ, wrinkled बन गईं। His eyes rolled, उसकी आंखें गोल होने लगी। And he held his breath, और उसने अपनी सांस को रोका। He took off his glasses, अपना चश्मा उतारा, bent forward, आगे झुका, and achoo, he sneezed, और उसने छींक दिया। और छींकने के बाद कैसी आवाज आती है? achoo. Now sneezing is not prohibited to anyone. अब छींकने पर कोई रोक टोक तो नहीं है। Peasants sneeze, किसान छींकते हैं। एंड चीफ्स ऑफ पुलिस स्नीज, पुलिस का मुखिया कोई भी हो वो भी छींकता है। एंड इवन पॉलिटिशियंस स्नीज, और नेता भी छींकते हैं। एवरीवन स्नीजेस, हर कोई छींकता है नेचुरली, स्वभाव से नेचुरली। शेरविकोव डिड नॉट फील एम्बैरेस्ड एट व्हाट ही हैड डन। तो नेचुरली अब शेरविकोव ने जो भी कुछ किया था उसके लिए वो परेशान नहीं हुआ। ही वाइप्ड हिज नोज विद हिज हैंकरचीफ, उसने अपने रुमाल से अपनी नाक को पोंछा। वाइप्ड माने पोंछना, हैंकरचीफ रुमाल। एंड ग्लैंस्ड अबाउट हिम पोलाइटली टू मेक श्योर दैट ही हैड नॉट डिस्टर्ब्ड एनीवन बाय हिज स्नीजिंग। और फिर अब उसने चारों तरफ नजर डाली कि छींकने से कोई परेशान तो नहीं हुआ, किसी को डिस्टर्ब तो नहीं किया उसने। एंड देन ही फेल्ट डीपली अशेम्ड, और फिर उसने बड़े ही गहरे में अशेम्ड, शर्मिंदगी महसूस की। ही सॉ, उसने देखा, दैट एन ओल्ड मैन हु वाज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम वाज पेनफुली वाइपिंग हिज बाल्ड स्पॉट एंड द बैक ऑफ हिज नेक विद हिज ग्लोव एंड मटरिंग समथिंग। उसने देखा कि उसके सामने एक बूढ़ा आदमी बैठा था,
ओल्ड मैन, और वो अपनी गर्दन के पीछे उसकी बेल्ड स्पॉट, गंजी खोपड़ी जो थी, उस गंजा था वो, को बड़े पेनफुली, कष्ट के तरीके से दस्तानों से, ग्लव्स से पहुंच रहा था अपने पीठ के पीछे हिस्से को और अपनी गंजी खोपड़ी को, और कुछ बड़बड़ा रहा था, एंड मटरिंग समथिंग। आप समझ गए ना क्या हुआ था? ही वॉज शेरविकोफ रिकॉग्नाइज्ड, शेरविकोफ ने उसको पहचाना, जनरल ब्रिजलॉफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवे, कि वो जो आदमी था वो हाईवे, जो मुख्य सड़कें होती हैं उनके विभाग का वो मुखिया जनरल ब्रिजलॉफ था। आई स्नीज्ड ऑन हिम, मैंने उस पर छींका। थॉट शेरविकोफ, शेरविकोफ ने सोचा, मैंने उस पर छींका। ही इज नॉट माई चीफ, वह मेरा चीफ मुखिया नहीं है, मेरा बॉस नहीं है, बट स्टिल इट इज अ कार्ड, आई मस्ट अपोलोगाइज, परंतु ये फिर भी एक भद्दी बात है और मुझे क्षमा मांगनी चाहिए। अपोलोगाइज मतलब क्षमा मांगना। शेरविकोफ क्लियर्ड हिज थ्रोट, शेरविकोफ ने अपना गला साफ किया। शिफ्टेड हिमसेल्फ फॉरवर्ड, खुद को आगे झुकाया। एंड विस्पर्ड इन द जनरल्स ईयर, और जनरल के कानों में फुसफुसा कर कहा, आई बेग योर पार्डन, मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ, योर एक्सीलेंसी, श्रीमान, स्नीज्ड ऑन यू, आप पर छींक दिया, आई एक्सीडेंटली, मैं दुर्घटना से, ऐसा ऐसा वो बोलना चाह रहा था। नेवर माइंड, नेवर माइंड, अधिकारी ने कहा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। फॉर हेवन्स सेक एक्सक्यूज मी, आई डिडंट मीन टू, तो वो शेरविकोफ बोला, भगवान के लिए एक्सक्यूज मी, मुझे माफ़ कर दो, आई डिडंट मीन, मेरा ऐसा मतलब नहीं था। ओ सिट डाउन प्लीज, लेट मी लिसन टू व्हाट इज बीइंग सेड, अधिकारी ने कहा, कृपया बैठ जाइए, अरे मुझे सुनने दीजिए कि क्या कहा जा रहा है, नाटक पर, थिएटर में क्या बोला जा रहा है, मुझे सुनने दीजिए, डिस्टर्ब मत कीजिए, बैठ जाइए। शेरविकोफ वॉज टेरिबली कन्फ्यूज्ड, शेरविकोफ बहुत भ्रमित हो गया, कंफ्यूज हो गया। ही स्माइल्ड इडियटिकली एंड बिगेन वॉचिंग द ओपेरा अगेन, और वो मूर्खतापूर्वक हंसा और फिर से ओपेरा देखने लगा, नाटक को वो देखने लगा। ही लुक्ड एट द स्टेज बट नो लॉन्गर लेफ्ट हैप्पी, उसने स्टेज की तरफ देखा पर ज़्यादा देर वो अच्छा महसूस नहीं कर पाया। एंग्जाइटी वॉज बिगिनिंग टू ट्रबल हिम, चिंता उसे सता रही थी। During the next interval, he approached General Brizlov and murmured. अगला जब इंटरवल हुआ नाटक का तो जनरल ब्रिजलॉफ के पास वो गया, एंड मर्मर्ड, और धीमे स्वर में कहा, आई स्नीज्ड ऑन योर एक्सीलेंसी, मैंने श्रीमान आप पर छींक दिया। एक्सक्यूज मी, क्षमा कीजिए। यू सी आई डिड नॉट डू इट, आप देखते हैं कि मैंने इसलिए नहीं किया, ऐसा वैसा वो बोलना चाह रहा था। ओ इनफ ऑफ दैट, आई हैड ऑलरेडी फॉरगॉटन अबाउट इट, तो अधिकारी ने कहा, ओ बहुत हो गया, मैं इसको पूरी तरह भूल चुका हूँ। एंड यू कीप ऑन एट द सेम थिंग, और आप उसी बात को दोहराए जा रहे हैं। सेड द जनरल, जनरल ने कहा, इम्पेशेंटली टिचिंग हिज लोअर लिप, उसने अपने नीचे के ओठ को सिकुड़ते हुए, यानी बड़े अजीब सी मुद्रा में उसने ये बात कही थी। He says he has forgotten it, but there is malice in his eyes, thought Shervikov. चोरकोफ ने सोचा, he says he has forgotten it, वो कहता है कि वो उसे भूल गया है, but there is malice in his eyes, परंतु उसकी आंखों में अभी भी ईर्ष्या नजर आती है। शेरविकोफ ग्लेंसिंग एट द जनरल सस्पिशियसली, जनरल की तरफ उसने शंकास्पद नजरों से देख करके ये सोचा। He won't even speak, वह बोलेगा भी नहीं। I must explain, मुझे उसको एक्सप्लेन करना चाहिए। That I didn't mean it, कि मेरा जानबूझकर ये नहीं किया मैंने ये। That sneezing is a law of nature, कि छींकना प्रकृति का नियम है। Or else he might think I was spitting, अन्यथा वह सोचेगा कि मैं थूक रहा था। If he doesn't think so now,
ही विल लेटर, अभी भले नहीं सोच रहा हो पर बाद में सोच सकता है। ऑन रीचिंग होम, शेरविकॉफ टोल्ड हिज वाइफ अबाउट द इंसिडेंट। घर पहुंचने पर शेरविकॉफ ने यह घटना अपनी पत्नी को बताई। शी वॉज अलार्म्ड एट फर्स्ट, पहले तो वो थोड़ी चिंतित हुई, बट व्हेन शी लर्न्ड, परंतु जब उसने ये जाना, दैट ब्रिजलॉफ वॉज नॉट हर हस्बैंड्स चीफ, कि ब्रिजलॉफ उसके पति का बॉस चीफ नहीं था, शी फेल्ट रीअश्योर्ड, तो उसने फिर वो निश्चिंत हो गई। स्टिल यू मस्ट गो एंड अपोलोगाइज, शी सेड, उसकी पत्नी ने कहा, फिर भी तुम्हें जाना चाहिए और उनसे क्षमा मांगनी चाहिए। ही माइट थिंक यू डोंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, पत्नी ने कहा, वह यह सोच सकता है कि तुम्हें समाज में कैसे व्यवहार करना है ये भी नहीं आता। उसकी पत्नी ने यह कहा। दैट्स जस्ट इट सेड शेरविकॉफ, शेरविकॉफ ने कहा, हाँ यही बात है। आई हैव अपोलोगाइज्ड, मैं माफी के लिए गया, मैंने माफी मांगी, बट ही एक्टेड सो क्यूरियसली, परंतु उसने बड़े अजीब तरीके से व्यवहार किया। ही डिडंट से एनीथिंग सेंसिबल, उसने कोई भी समझदारी की बात ही नहीं की। बट देन देयर वॉज नो टाइम फॉर कन्वर्सेशन, पर बातचीत का समय ही नहीं था। The following day, Shervikov shaved, wore his new uniform and went to Bizlov's office to explain things to him. अगले दिन शेरविकॉफ ने अपनी शेविंग की, अपनी नई यूनिफॉर्म पहनी, अब ब्रिजलॉफ के ऑफिस में वो एक्सप्लेन करने के लिए बातों को फिर पहुंच गया। इन द जनरल रिसेप्शन रूम, और जो रिसेप्शन रूम था जिसको स्वागत कक्ष बोलते हैं, वहाँ पर देयर वाज ए लार्ज क्राउड ऑफ पिटिशनर, वहाँ बहुत भीड़ थी। जो पिटिशनर थे, निवेदन करने वाले लोग, अपने एप्लीकेशन लेकर के आए थे तमाम लोग। सिटिंग एट अ लार्ज टेबल इन द सेंटर ऑफ द रूम वाज द जनरल, और उस हॉल के सेंटर में बड़ी सी कुर्सी पर जनरल बैठा हुआ था। हु हैड ऑलरेडी बिगेन हिज रिसेप्शन, वो पहले से ही अपने शुरू कर चुका था बातचीत लोगों से। आफ्टर ही हैड इंट्रोगेटेड सेवरल ऑफ द पिटिशनर, जब उसने कई लोगों से बातचीत कर ली, द जनरल रेज्ड हिज आइज टू शेरविकॉफ, फिर जनरल की आंखें शेरविकॉफ की तरफ उठी। Yesterday at the Opera House, if you remember, Your Excellency, the little official began, I sneezed and accidentally spattered on you. Excuse. शुरू हो गया शेरविकॉफ बोलना। कल ओपेरा हाउस में, यदि श्रीमान जी को याद हो, रिमेम्बर हो, द लिटिल ऑफिशियल बिगेन, उस छोटे से अधिकारी ने शुरू किया बोलना, मैं आई सीरीज्ड, मैंने छींक दिया, एक्सीडेंटली, दुर्घटना पूर्वक, स्पैटर्ड ऑन यू, आप पर छींक दिया, एक्सक्यूज, मुझे क्षमा कीजिए, और वो बोलना शुरू हो गया। अधिकारी ने कहा, यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन, व्हाट नॉनसेंस, व्हाट कैन आई डू फॉर यू, तुम फिर वही बात कर रहे हो, कितनी मूर्खता की बात है, मैं तुम्हारे लिए क्या करूं। शेरविकॉफ टर्न्ड पेल, शेरविकॉफ डर के मारे पीला पड़ गया उसका चेहरा। ही वॉन्ट स्पीक टू मी, उसने सोचा वह मुझसे बात नहीं करेगा। He said to himself, उसने खुद मन में ही कहा, अपने से सोचा, that means he is angry, इसका मतलब है कि वो गुस्सा है। I must explain the whole thing to him, मुझे उसे पूरी बात स्पष्ट करनी होगी, साफ करनी होगी। When the general had finished his interview with the last petitioner and was leaving, जब जनरल ने अपना पूरा इंटरव्यू आखिरी जो पिटिशनर था उससे भी खत्म कर लिया और जाने को हुआ, शेरविकॉफ स्टेप्ड अप टू हिम एंड मर्मर्ड, तो शेरविकॉफ उसकी तरफ आगे बढ़ा और धीरे से उसने कहा, योर एक्सीलेंसी, श्रीमान, इफ आई डेयर टू ट्रबल यू, यदि मैंने आपको कष्ट देने का साहस किया, इट इज ओनली, आई कैन एश्योर यू, from a feeling of repentance,
यदि मैंने आपको कष्ट देने का साहस किया तो केवल मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ एक पछतावे की भावना से, एक रिपेंटेंस की फीलिंग से। आई डिड नॉट स्नीज ऑन पर्पज, मेरा जानबूझकर मैंने नहीं छींका। योर एक्सीलेंसी मस्ट नो दैट, श्रीमान जी को मालूम होना चाहिए कि, और बस ऐसा वो आगे बोलना चाह रहा था। द जनरल मेड अ फियरफुल फेस, जनरल का चेहरा डरावना हो गया। एंड वेव्ड हिज हैंड इन डिस्पेयर, और निराश होकर के उसने अपना हाथ हिलाया। बोला, यू आर सिंपली जोकिंग सर, आप सिर्फ मजाक कर रहे हैं। ही सेड डिसअपियरिंग बिहाइंड द डोर, ये कहकर वो दरवाजे के पीछे गायब हो गया। अब शेरविकोफ ने सोचा, ही सेज आई एम जोकिंग, थॉट शेरविकोफ। शेरविकोफ ने सोचा कि वो कहता है मैं मजाक कर रहा हूं। बट देयर इज नो जोक अबाउट दिस एट ऑल, परंतु इसमें मजाक बिल्कुल नहीं है। ही इज ए जनरल, वह एक जनरल है। एंड ही कांट अंडरस्टैंड व्हाट अ कॉमन मैन लाइक मी इज गोइंग थ्रू, वह यह समझ नहीं पा रहा है एक जनरल होकर के भी कि मेरे सरीखा एक सामान्य व्यक्ति, एक कॉमन मैन, उनसे मजाक कर सकता है। आई एम नॉट गोइंग टू बैग दैट मैन्स पार्डन अगेन, अब मैं फिर से क्षमा नहीं मांगूंगा। मन में सोच रहा है वो। आई शैल राइट हिम ए लेटर, मैं एक पत्र लिखूंगा। बट आई शैल नॉट कम हेयर अगेन, परंतु मैं यहाँ दोबारा नहीं आऊंगा, अब चिट्ठी लिखूंगा। तो उसकी मानसिक दशा आप समझ रहे हैं कि वो क्या कर रहा है बार बार। शेरविकोफ कुड नॉट स्टॉप थिंकिंग अबाउट द इंसिडेंट एज ही वॉक्ड होमवार्ड्स। शेरविकोफ घर जाते वक्त भी इस घटना के बारे में अपने को सोचने से नहीं रोक पा रहा है, नहीं रोक सका। He did not write that letter to the general, उसने जनरल को पत्र नहीं लिखा, वो लिख नहीं सका। He thought and thought, वो सोचता रहा but could not think of anything to write, परंतु कुछ भी क्या लिखे वो सोच ही नहीं पाया। He decided to go back to the general the following day and explain everything in person. उसने जनरल के पास फॉलोइंग डे, अगले दिन जाने का सोचा और हर चीज़ पर्सनली, व्यक्तिगत रूप से स्पष्ट करने का उसने एक्सप्लेन करने का निश्चय किया। देखिए अब वो बोलता है जनरल से अगले दिन आकर के, आई केम यस्टरडे, मैं कल आया यहाँ, एंड ट्रबल्ड योर एक्सीलेंसी, और श्रीमान जी को कष्ट दिया। ही मम्बल्ड, वो बड़बड़ा रहा था। एज ही फेस्ड द जनरल, हकलाते हुए वो कह रहा था जब उसने जनरल के सामने वो आया, ये कहते हुए फिर बोला आगे, बट नॉट विद द आइडिया ऑफ जोकिंग एज योर एक्सीलेंसी रिमार्क्ड, ये मजाक करने की बात से विचार नहीं था, जैसा कि श्रीमान जी ने कहा था कि मजाक कर रहा हूँ, मजाक की बात नहीं है। आई वॉन्टेड टू आस्क फॉर योर फॉरगिवनेस, मैं आपसे क्षमा मांगने आया। बिकॉज वेन आई स्नीज्ड, क्योंकि जब मैंने छींका, आई डिड नॉट ड्रीम ऑफ जोकिंग, तो मैंने सपने में भी मजाक का विचार नहीं किया था। हाउ कुड आई डेयर डू सच अ थिंग, मैं ऐसा करने का साहस कैसे कर सकता हूँ। टू जोक वुड बी टू शो नो रेस्पेक्ट फॉर पर्सन्स, मजाक करना दूसरों के प्रति आदर नहीं करना है। इतना सब बोला, जनरल सुन रहा था, गुस्सा आया उसको, बोला गेट आउट, बाहर निकल जाओ। रोल्ड द जनरल, गुर्राते हुए जनरल ने कहा। सडनली क्रैकिंग एंड ग्रोइंग रेड इन द फेस, जनरल का चेहरा गुस्से से लाल हो गया, एकदम वो भयभीत हो गया। ये सुनकर के शेरविकोफ बड़बड़ाया। व्हाट, क्या, विस्पर्ड शेरविकोफ, बड़बड़ाया। ही वॉज हॉरिफाइड टू सी द जनरल सो एंग्री, वह जनरल को इतने गुस्से में देख करके डर गया था, भयभीत हो गया था। समथिंग
seemed to break inside Servikov. कुछ न कुछ सेर्विकोव के अंदर टूट गया था. He stumbled through the door. वह दरवाजे पर लड़खड़ाते हुए आया. And out into the street. गली में आ गया बाहर निकल के. He could not see or hear a thing. वो न तो कुछ देख पा रहा था न कुछ सुन पा रहा था. And he crawled along the pavement. और वो पेमेंट जो फुटपाथ की सड़क थी उस पर धीरे धीरे रेंगते हुए जा रहा था. He walked home mechanically. लड़खड़ा करके जैसे रोबोट चलता है ऐसे वो घर कैसे भी करके पहुंचा जा रहा था. एंड व्हेन ही रीच्ड देयर, जब वो वहां पहुंचा घर, ही ले डाउन ऑन अ सोफास विदाउट टेकिंग ऑफ हिज यूनिफॉर्म एंड डाइड. और वो वहां यूनिफॉर्म उतारे बिना सोफे पर पड़ गया और डाइड, मर गया. तो एंटोन चेखोव के द्वारा लिखी गई ये छोटी सी शॉर्ट स्टोरी आपने बच्चों पढ़ी. थोड़ा सा कॉमेडी भी है, थोड़ा सीरियसनेस भी है, थोड़ा ये कल्चर डिसिप्लिन भी सिखाती है. एंटोन चेखोव का जो जन्म है वो 29 जनवरी 1860 को हुआ था और इनकी डेथ 15 जुलाई 1904 को हुई थी. इसके जो राइटर है रशियन राइटर हैं, इसलिए इसमें जो नाम है कैरेक्टरों के वो भी रशियन रूस के राइटर हैं. तो बच्चों आपको ये वीडियो लेसन समझ में आ गया होगा. ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा. ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आपने अभी तक के मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस वीडियो के नीचे आपको लाल से सब्सक्राइब दिख रहा होगा, उस सब्सक्राइब को टच करें. उसके बगल में घंटी दिख रही होगी बेल आइकॉन, उसको दबाएं. उसको दबाने पर 3 ऑप्शन आएंगे, उसमें ऑल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें. आप ऑल पर क्लिक करने पर मेरे सारे ग्रामर क्वेश्चन आंसर के वीडियो आपके मोबाइल में खुद ब खुद पहुँच जाएंगे. तो जल्दी से जल्दी मेरे MP इंग्लिश क्लासेस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों को. थैंक यू.